अभी एल्बो जो देख रहे हैं, मैंने बॉडी का वेट अगर मेरा देखेंगे तो मैं इस तरह से डायगोनल हूँ, ऐसा नहीं, डायगोनल हूँ। डायगोनल क्यों हूँ? क्योंकि मेरा जो ये हाथ है, ये हाथ का पूरा बैलेंस इनके शोल्डर पे जा रहा है और ये पैर का बैलेंस नीचे की तरफ जा रहा है। ये मैं नीचे दबा रहा हूँ, ये ऊपर दबा रहा हूँ, वैसे ही क्रैक हो गया, वैसे ही हो गया। हाँ ठीक है। अब आपको सिर्फ बैरियर को देखना है, जहाँ पे पेन है वहाँ पे आपको हाथ रखना है। जैसे भी इनको यहाँ पे पेन है तो यहाँ पे पेन है तो यहाँ पे पेन है तो यहाँ पे, ठीक है। ज़्यादा टाइम तक रोक के नहीं रखना, पेशेंट को तकलीफ होती है। पहले बच गया। ये तीनों जगह पे